हेलो दोस्तों, आप आ गए एक नई वीडियो में जिसमें हम आपको बताएंगे कि अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाएं। सो प्ले स्टोर चालू किया मैंने। उधर सर्च बार में सर्च करेंगे FDMR। सो सर्च कर दिया मैंने। और सॉरी, नॉट नेट नहीं खुला, एक मिनट। सो सर्च कर दिया मैंने। सो इधर आपका जो जिससे आपकी रिंगटोन बननी है वो ऐप आ जाएगा, FDMR, जो मेरे में पहले से अवेलेबल है। अब मैं सीधा कट हो जाऊंगा। सो मैं बैक चला गया और आप यहीं से प्ले स्टोर पे मिल जाएगा आसानी से। सो मैंने अपना FDMR चालू कर दिया ऐप। अब इधर फर्स्ट में ही आपको लिख के आ रहा होगा मेक अ रिंगटोन। सो उस पर क्लिक करेंगे। यूर नेम, अपना नाम डालिए जिस नाम से आप बनाना चाहते हैं। सो मैं अपना नाम डाल देता हूँ। ये मैं अपना नाम डाल रहा हूँ। और इधर आप सिलेक्ट मैसेज में भी बहुत से ऑप्शन मिल जाते हैं आपको। पिकअप द फोन, यूर वाइफ फोन, गर्लफ्रेंड फोन। इधर मैं कर देने वाला हूँ आपका कॉल आया है, ठीक है। इधर पे आपको बैकग्राउंड में म्यूजिक भी मिल जाते हैं। सो आप किसी पे भी मस्त जो आपको अच्छा लगे, क्रिएट पे क्लिक किया मैंने। राजा, आपका कॉल आया है। कुछ इस तरह की रिंगटोन रहेगी हमारी, जो सीधा हम 3 डॉट पे जाएंगे, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। मीना जी, आपका कॉल आया है। 3 डॉट पे क्लिक करेंगे, माइक के जस्ट बगल में है। डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। इधर देख सकते हैं आप आसानी से डाउनलोड होने लगी। सो हम डाउनलोड पे क्लिक किया मैंने। डाउनलोड होने में कुछ टाइम ले रही है, जो अपने नेट के मतलब मोबाइल की नेट की स्पीड पे डिपेंड करता है। सो देख रहे हैं आप, डाउनलोड हो रही है और मैं आपको बजा के दिखाऊंगा कैसे तैयार हो जाती है जब। सो इधर कुछ प्रोसेस चल रही है, जो ये है भी डाउनलोड होने वाली है। कुछ नेट इशू की वजह से इंतजार करेंगे। सो ओपन हो गई है। म्यूजिक पे क्लिक करेंगे। राजा, आपका कॉल आया है। कुछ इस तरीके की हमारी वीडियो रहेगी। सो इधर से हम बैक चले जाएंगे। इधर से आप कुछ कोई भी नाम से अपना बना सकते हैं। सो छोटी सी वीडियो आप लोगों को एक कैसी लगी? अगर पसंद आए तो एक लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।